आज मैं आपको एक मिरेक्युलस लीव्स दिखा रही हूँ। ये अरुणिशी के पत्ते हैं जो कि बहुत ही लाभकारी हैं श्वसन तंत्र में। ये 6 महीने से लेके कितनी भी उम्र का कोई हो उसको ये लाभ दे सकते हैं। ये एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी हैं और श्वसन तंत्र के यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के कोई भी डिजीज़ में ये बहुत ही लाभकारी हैं।